क्या पूरब झा को बुरी तरह से रोस्ट कर दिया। आपको तो पता ही है, शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान ने अपने बेस्ट ऑफ बॉलीवुड बनाया है। उसी को देखते हुए पूरब झा ने अपनी बेस्ट ऑफ यूट्यूब बनाया है, जिसमें उनके पापा उनसे कहते हैं कि वो एक बॉलीवुड एक्टर बनेंगे, लेकिन वो कहते हैं वो एक बॉलीवुड एक्टर नहीं, वो एक यूट्यूबर बनेंगे। इसी बात को लेकर दोनों झगड़ रहे होते हैं कि उनके पापा गुस्से में आकर उनको एक डार्क रोस्ट मार देते हैं। वो क्या रोस्ट मारती है, ये देखने के लिए आप एक वीडियो क्लिप देखो। जोनो बेटा, मुझे उस रात काम वाली के साथ सोना ही नहीं चाहिए। You are my biggest mistake as all. What did you say? Baba, you actually look like your maid.